तो ये इसका दूसरा नंबर प्रॉब्लम है, साउंड नहीं आता है। यहाँ पे देखिए, हम इसका म्यूजिक चालू किए, यहाँ पे म्यूजिक चल रहा है लेकिन साउंड नहीं आता है। देखिए इधर से, अब इसमें हम लोग इसमें जैक डालेंगे। देखिए यहाँ म्यूजिक बज रहा है इसका। देखिए यहाँ पे नंबर, देखिए यहाँ बीट इसका बज रहा है, देखिए यहाँ पे। लेकिन इसमें हम लीड डालते हैं तो कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ पर लीड में आ रहा है, लेकिन यहाँ हम इसमें डालते हैं तो इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। देखिए यहाँ बीट बज रहा है यहाँ पे। ये हो गया उसका दूसरा प्रॉब्लम।